जी नमस्कार जी। नमस्कार जी। और सुनाओ कैसे हाल चाल है? अच्छा, आपकी गाड़ी में एक आ रही थी शिकायत, ठीक है, ब्रेक की बता रहे थे आप, ठीक है, तो ब्रेक मारते थे तो कट कट के एक आवाज़ आती थी। कट कट की आवाज़ ब्रेक सपक भी रहे थे। अच्छा, मतलब ब्रेक आपके, ठीक है, मतलब चिपक जाते थे, कुछ देर बाद में छोड़ते थे। तो आप कितने दिन से परेशान थे इस गाड़ी पे? 8 महीने हो गए। 8 महीने से परेशान थे आप। और ये बताइए अभी गाड़ी कैसी है? अब गाड़ी बिल्कुल ओके हो गई। अब एकदम ओके होगी? ओके हो गई, लेदर की कमी थी, लेदर डल गए, ओके हो गई। अच्छा, हमने जब जो आखिरी बार आपका, ठीक है, लेदर जो अपने शू होते हैं वो चेंज किए, लेदर चेंज करने के बाद में फिर टकाटक है। अब आप, ठीक है, कितने किलोमीटर का चक्कर मार के आए हो? 8 किलोमीटर हो गई मेरी, 3000 और 5000। 5000 के समथिंग चले, यानी अच्छी तरह चेक कर चुके हो आप, वेरीफाई कर चुके हो, कोई दिक्कत नहीं। मतलब कोई दिक्कत नहीं है। यानी कि ये जो गाड़ी है फ्यूरियो 12, ठीक है जी, लेदर की दिक्कत है। तो इसमें जो अपने लेदर होते हैं उसकी तरफ से कुछ प्रॉब्लम थी भाई साहब की गाड़ी में, और ठीक है, ब्रेक बहुत ज़्यादा इनको दिक्कत आ रही थी, तो भी एकदम ठीक है, संतुष्ट हो जी आप? बिल्कुल एकदम ओके हो? चलो ठीक है सर जी, ओके सर जी।